क्या सब दिक्कत हो रही थी आपको? पैर में चलने में दिक्कत आ रही थी, पूरे ऊपर से नीचे तक। तभी डॉक्टर ने ऑपरेशन बोल दिया था। फिर यहाँ का पता मिला आपका फिलिया स्पाइन केयर का, हम यहाँ आए। आपने कहा कर देंगे ठीक 1 से 1.5 महीने में। तो आज लगभग 40 दिन हो गए, आराम लगभग 80-85% हो चुका है। ये दिक्कत कितने टाइम से थी आपको? लगभग 7-8 महीने से। 7-8 महीने से दिक्कत थी। और दवाइयाँ वगैरह तो खा रहे होगे? दवाइयाँ बहुत खाई। क्या बता रहे लोग आपसे? क्या डिस्क की दिक्कत है, लगभग डिस्क 80% बाहर आ गई है। हाँ। ऑपरेशन ही लास्ट इलाज है इसका। ठीक है। आपको सबने ऑपरेशन के लिए बोला? ऑपरेशन के लिए बोल दिया था। उसके बाद? आप मतलब आपकी जानकारी मिली है हाँ। तो यहाँ आपके पास आए तो आप बोले ठीक हो जाएंगे। तो फिर आपका इलाज करा, लगभग आज 40 दिन हो चुके हैं। हाँ। अब परसेंटेज में कितना ठीक लग रहा है? तो 80% मान के चलो। 80% ठीक है।